हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आप पीछे देख सकते हैं ये इंजन खड़ा है खेत पे। तो देखिए ये बैल वाला इंजन है। तो उधर ये बैल, तो ये इंजन बैल लेके आती है। तो इसमें पूरे में फिट है ये इंजन और यहाँ बोरिंग हो रहा है। तो अभी इसे इंजन को स्टार्ट करके देखेंगे पानी उठाता है कि नहीं। ये देख सकते हो किस तरीके से इंजन है उस पर लग रहा है। और पूरा देख सकते हो पैप काफ़ी ऊपर से नीचे तक गया है, फिर आगे खेतों में गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इंजन स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों इंजन स्टार्ट हो चुका है और इधर देखिए दोस्तों इंजन ने पानी उठा लिया है। ये देखिए पानी भी चल रहा है और इधर पैपों में जा रहा है पानी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल